आमच्या स्वानंद न्यूज चॅनलला लाईब करा बेल आयकॉन दाबा आणि पहा स्वानंद न्यूज चे व्हिडिओ सर्वात आधी आपल्या नमस्कार मी पूजा गायकवाड न्यूज मध्ये आपलं स्वागत चर्चा होणारच कल्पतरू पतसंस्थेकडून घेतलेल्या एकसष्ट लाख रुपयांच्या कर्जाची परतफेड कर्जदाराने संचालका विरोधात षडयंत्र रचून बोगस गुन्हा दाखल केला होता या बोगस गुन्ह्यातून अमित वाधवा यांची सुटका झाली आहे मात्र फिर्यादी आणि त्याच्या पाच गुंडा प्रवृत्तीच्या सहकाऱ्यांविरोधात हा गुन्हा आता उलटला आहे या प्रकरणाचा तपास करणाऱ्या गुन्हे शाखेने दोन आरोपींना अटक केली असून एका मोबाईल रेकॉर्डिंगमुळे या प्रकरणाने आता वेगळे वळण घेतले आहे उल्हासनगर येथे कल्पतरू ही सहकारी पतसंस्था असून या पतसंस्थेचे संचालक अमित वाधवा हे आहेत अमित विरोधात गुन्हा दाखल करणारे उमेश राजपाल व त्यांची पत्नी या देखील पतसंस्थेच्या सभासद असून त्यांनी व्यवसायासाठी तब्बल एकसष्ट लाखांचे कर्ज घेतले होते उमेश राजपालने घेतलेल्या कर्जाची अनेक वर्षांपासून ही थकबाकी असून अनेकदा पतसंस्थेने याबाबत नोटीस बजावली होती तर सात नोव्हेंबर दोन हजार सतरा रोजी उमेश राजपालने अमित वाधवा याच्या विरोधात मारामारीचा गुन्हा दाखल केला होता गुन्हा बोगस तपास उगड़ गुन्े शाखे फिर वाँच सहका आरोपी बनवे अधिक महिंग अमित वाधवाधवा कल्पत्र सोसायटी का चेयरमैन संचालक हमारे सोसायटी से किन लोगों ने लोन लिया जो कि नहीं भरने के मूड में थे उन्होंने ऐसा प्लान बनाया कि अगर अमित वाधवा को रास्ते से हटा देंगे तो ये पैसा भरने की जरूरत नहीं पड़ेगी उसके चलते वो मेरे घर पे आए मुझे नीचे लेकर गए मेरे पर हमला किया ये पूरे गुनाह की तपास एक नंबर पुलिस में चल रही थी जिसके तहत पहले मुझ पर गुना दाखिल हुआ पूरी तपास सामने आने के बाद डीसीपी सी अंकित गोयल के इंटरफेयर करने के बाद पूरे गुनाह में मुझे भरी किया गया मेरा वंशचिहन किया गया उसमें फिर छः आरोपी बनाए गए उमेश चंद्र राजपाल रामचंद फरसन और रोशन महेश माखीजा गुरु नानक हाउसिंग एजेंसी और चार अन्य लोग शंकर वैद्य अरविंदर सिंह लबाना और करण तलरेजा एक अन्य चारों को आरोप छः को आरोपी बनाया गया और उसके बाद रोशन महेश माखीजा को हाईकोर्ट से मिसलीड करके कोर्ट को गुमराह करके उसने अपना क्वेश्चन लिया जिसके संदर्भ में मैं रिकॉलिंग के लिए माननीय कोर्ट के दरवाज़ा खटकराया है मैंने और अभी इस केस में दो आरोपी उमेश चंद्र राजपाल और करण तलरेजा दोनों को अग्रिम जमानत कैंसिल करते हुए सरेंडर करना पड़ा जो कि अभी क्राइम ब्रांच के कस्टडी में है और इन्वेस्टिगेशन चालू है और मेरे पास एक ऐसा सबूत है जिसमें करण तलरेजा और शंकर वैद्य दोनों आपस में मेरे मर्डर की प्लानिंग कर रहे हैं और मैंने वो क्राइम ब्रांच को भी दी हुई है जो भी मैं प्रेस में भी रिलीज़ कर रहा हूँ इसमें मेरे पास काफ़ी सबूत हैं काफ़ी सी जो मेरे को बाय पोस्ट आए मैंने वो पुलिस को भी दिए हैं अमित वाधवाई यांना त्यांच्या शुभचिंतकांनी एक रेकॉर्डिंग पुरवली आहे या रेकॉर्डिंग मध्ये तडीपार असलेला एक आवाज शंकर वैद्य आणि दुसरा आवाज करण तलरेजा याचा आहे हा शंकर वैद्य काय म्हणलाय ते ऐकूयात हा बोलो हा बोलो ना

तो बोला नहीं भी कर तो बात हो रही साढ़े आठ बजे हाँ ठीक है हाँ भाई फोन करता हूँ और इस गुना में उल्लासनगर का कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड का काफी पावरफुल आदमी है जिसके बोलने के तहत जिसके षडयंत्र रचने के तहत मुझ पे ये हमला हुआ मेरी मर्डर की प्लानिंग हुई और ये पूरा फंडा जो है शहर में चालू है कि पैसे खाने जगहों पे ताले लगाने लैंड ग्रैबिंग करना ये सब उनके यही काम है और इसके अर्चन में अगर इसके विरोध में कोई जाता है तो उस पर वो गुने दो गुने दो दाखिल करवाते हैं झूठे या उसको अपने रास्ते से हटवा डालते हैं मैं चाहता हूं कि इनकी अच्छे से तपास होनी चाहिए और इनकी पुलिस कस्टडी कंटिन्यू होनी चाहिए जब तक कि ये भाई ये भाई कौन है इसकी तपास नहीं होती इस भाई को जब तक अंदर डाला नहीं जाता है तब तक ये पूरा गुना ओपन होगा नहीं तो इस संदर्भ में मेरी पुलिस से और प्रशासन से ये रिक्वेस्ट है कि ये पूरी तपास हो और मैंने माननीय राष्ट्रपति को भी अर्जी दी है क्योंकि क्या है कि इस गुना में आ, मुझे माँ से जा, जान से मारने के लिए उन्होंने बहुत प्रयास किए हैं इनके हाथों से मरने से अच्छा है कि मैंने राष्ट्रपति को ये अर्जी दे के बोला है कि मैं खुद ही अपने जीवन का अंत कर लूँ मुझे बहुत मानसिक तनाव दिया गया इन डेढ़ सालों में मेरे खिलाफ़ बहुत षडयंत्र रचे गए हैं मुझे फंसाने की बहुत सारी साजिशें की गई है हमें और हमारे कंपनी को डुबाने के लिए ये बहुत सारे षडयंत्र रच रहे हैं वाया सोशल मीडिया व्हाट्सअप फेसबुक जो कि समाज में इन लोगों का रहना बहुत डेंजरस है तो उनका ओपन होना बहुत ज़रूरी है अमित वाधवाई यांच्यावर हल्ला झाला त्यावेळीच पोलीस कॉल रेकॉर्डिंग तपासल्यास माझ्या जीवावर कोण उठले आहे ते समोर येतील असे वाधवा म्हणाले याबाबत गुन्हे शाखेचे वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक महेश तरडे यांनी सांगितले की ही कॉल रेकॉर्डिंग फार जुनी असून आमचा तपास योग्य दिशेने सुरू आहे आकाश सहाणे स्वानंद मीडिया उल्हासनगर आमच्या स्वानंद न्यूज चॅनलला ला सबस्क्राईब करा बेल आयकॉन दाबा आणि पहा स्वानंद न्यूज व्हिडिओ सर्वात आधी आपल्या मोबाईलवर